दीपक और बिना ट्रॉफियों से सभी किफायती गेंदबाज है आज मिथुन, चंदन, दीपक, संजय, दीपक जो कि 2 ओवर डाले हैं, 2 ओवर में 4 विकेट लेने में कामयाब हो चुके हैं। इसी बीच अगली गेंद दूसरा कलाहंडी कप फॉर द ईयर 2019 एंड 20 फ्लड लाइट टूर्नामेंट का दूसरा साल का आयोजन और आज अंतिम लीग मैच का ये आखिरी मुकाबला और विक्रमगुड़ा बनाम विनायक क्लब के दरमियान ये मैच खेला जा रहा है। पहले बल्लेबाजी करते हुए अभी तक का लेखा जोखा काफी निराशाजनक प्रदर्शन और इस मौके पर हवा में उछाल के मारे सीधा और भाग रहे लोगों के खिलाड़ी जबरदस्त यहाँ पर कैच होता है यदि पकड़ते तो जबरदस्त एक दौड़ लगाए थे, आ चुकी थी मगर हाथ से लगी और छिटकी कैच और थोड़ी सी नाकों से आप संजय जानते थे कि एक मौका था और आर्तर के द्वारा कैच ड्रॉप लॉन्ग ऑफ पे फील्डर और लगभग बीडअप की ग्राउंड पे थोड़ी सी स्पीड, एक ही रन मिलेगा। शानदार प्रयास किए थे पिछले गेंद पे आर्तर ने और इसी एग्रेड के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 46 रन पे 8 विकेट गंवा चुके हैं विक्रमगुड़ा टीम। सदी हुई गेंदबाजी करते हुए विनायक क्लब के गेंदबाज इस बार लॉन्ग बॉल के सेंटर में 1 रन मिलेगा। सिंगल से कोई परेशानी यहाँ पर नहीं होना चाहिए क्षेत्ररक्षण टीम यानी कि विनायक क्लब को, क्योंकि पहले से ही सारी जो सफलता मिली है और सब श्रेय जाता है दोनों बॉलर को, यहाँ पे खास करके संजय और दीपक की बॉलिंग विश्लेषण काफी आउटस्टैंडिंग कहा जाएगा। बहुत ही जबरदस्त तरीके से 4 विकेट निकाले बतौर एक लेफ्ट आर्म सीम गेंदबाज, काफी शानदार तरीके से सभी जितने राइट हैंडेड बैट्समैन है बहुत ही बढ़िया उनको एक नियंत्रण के साथ गेंदबाजी किए और उसी गेंदबाजी में उनको 4 विकेट की सफलता भी मिल चुका है। फिलहाल यहाँ पे 8 ओवर की परिसमाप्ति, स्लग ओवर की शुरुआत हो जाएगा यानी कि 4 ओवर शेष है। जितना ज़्यादा रन बदलना यहाँ पर चाहिए उससे भी यहाँ पर ज़्यादा कोशिश करना होगा। खास करके विक्रमगुड़ा के जो निचले हिस्से के बैट्समैन हैं उनको तो कुछ ज़्यादा आप उनसे आशा नहीं लगा सकते, लेकिन फिर भी क्रिकेट में तो हमेशा एक जुझारूपन, जज्बा और जोश के साथ खेलना चाहिए। आखिरकार एक फिनिशिंग टच देना होगा। The tournament sponsored by Honda Showroom, Bangalore Bakery, S Kumar, Wild Blade, KBK Sports, Dev Sports, Amrapali Classic, Travelers Bank, Arundhati Jewellers, Plastic Computer, Bansal Service, Suman C Decorative, Matrukrupa Enterprises, Sharma Tour and Travel, Yogira Traders, Maruti Ladisa, Adil Mobile, Surya Dev, Just Fit, थैंक्स टू ऑल स्पॉन्सर। और हमारे टूर्नामेंट का पहला क्वार्टर फाइनल मैच कल खेला जाएगा ब्रजेश और इसी बीच 2 फील्डर भाग रहे हैं, लेकिन गेंद को जब तक उठाते रन कंप्लीट किए थे दोनों बल्लेबाजों ने चहलकदमी के साथ। बल्ले रन संख्या इस रन के साथ बढ़ता हुआ जा पहुंचा 48 पर। तो अभी तक 50 का आंकड़ा भी नहीं छुपाया है। स्लग ओवर की शुरुआत हो चुका है लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम भवानीपटना में कलाहंडी कप दूसरा एडिशन का, जो कि फ्लड लाइट में आयोजन किया जा रहा है। मौके से हल्के हाथों से खेले, विकेट को कवर करके सुरक्षात्मक अंदाज से फॉलो थ्रू नहीं फील कर लिया गया बॉलर के द्वारा। बॉलर ने और इसी बीच जोर से मारने के प्रयास, थोड़ी सी गेंद नीची रही और खराब थ्रो
और यहाँ पर बाय का इशारा, जैसे भी हो रन आना चाहिए यहाँ पर विक्रमपुरा टीम के लिए। बाय के तहत यहाँ पर 1 रन होता हुआ और इस 1 रन के साथ और इस बार बेहतरीन टाइमिंग के साथ मिड विकेट के ऊपर से 6 रन के लिए, इस 6 रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 55 रन। 55 लॉस ऑफ 8 विकेट। बॉलर ने विनय क्लब के कप्तान को रिक्वेस्ट करते हैं कि अपना एक अतिरिक्त खिलाड़ी भेजें कमेंट्री बॉक्स के पास। बॉलर ने भक्ता के द्वारा इस गेंद को यहाँ पे जबरदस्त तरीके से उछाल के मारे थे मिड विकेट के ऊपर से, काफी देर से एक छक्का देखने को मिला और इस छक्के के साथ 50 का आंकड़ा पार करता हुआ 55 पर जा पहुंचा। और भक्ता जो कि 5वां गेंदबाज के रूप में यहाँ पर अपने टीम के लिए गेंदबाजी करते हुए पहले के 4 गेंदबाज डाल चुके हैं, लीपू, चंदन, दीपक और संजय, सभी ने 2 ओवर डाले हैं और 5वां गेंदबाज भक्ता। और यहाँ पर बाल बच गए, बिल्कुल विकेट के पास से गेंद गुजरते हुई शानदार वापसी, स्टेप आउट की और सीधे बल्ले से मारना चाहते थे, थोड़ी सी स्विंग मिला और चकमा खा गए यहाँ पर बल्लेबाज। इस बार विकेट कीपर बिल्कुल विकेट के पास खड़े हैं और इसी के साथ 9 ओवर के समाप्ति के बाद 55 रन, विकेट आफ्टर 9 ओवर, यानी कि लगभग 6 रन की औसत से ही यहाँ पर उनका मौजूदा रन रेट और आखिरी के 18 गेंद बाकी। यहाँ पे 5th गियर में डालना पड़ेगा अपनी बल्लेबाजी को। बची हुई 18 गेंद में कम से कम 30 रन जड़ेंगे तो निश्चित रूप से एक रेस्पेक्टेड टोटल कहा जाएगा 85-90 तक का स्कोर। और कुछ इस 12 ओवर की गेंद यानी कि 72 गेंद में कुछ चमत्कार करेंगे तो निश्चित रूप से एक सनसनीखेज माहौल पैदा हो सकता है। और यहाँ पे जो यहाँ पे मौजूद हैं दोनों बल्लेबाज, इनके ऊपर जिम्मेदारी है कि 18 गेंद में कम से कम 30 से 35 रन जोड़ लिया जाए और अपनी टीम को डिफेंड करने के लिए अपनी बॉलरों को कुछ मौका दे दिया जाए। लेकिन फिलहाल बॉलिंग टीम काफी हावी होते हुए पछाड़ के रखे हैं सभी डिपार्टमेंट में, हर विभाग में यहाँ पे बैटिंग टीम को बहुत ही जबरदस्त एक नियंत्रण के साथ और खास करके दोनों जो बॉलर हैं दीपू और दीपक और संजय भी एक दलगत प्रदर्शन के साथ इस मौके पर देखिए क्लोजिंग फील्डर 2 लगे हुए हैं जरूर। मिड विकेट क्षेत्र से जब तक भागते हुए मिड ऑन के पोजीशन पर उठा से खिलाड़ी 1 रन लेने का मौका था। इस 1 रन के साथ बढ़ता हुआ टोटल 56। 1 रन से कोई परेशानी नहीं होगी, ताबड़तोड़ वाली पारी खेलने की कोशिश करना चाहिए और काफी यहाँ पर क्लोज कॉल हो सकता था। बहुत ही बढ़िया यहाँ पर डिसलज करते हुए स्टंप्स की बैल को और यहाँ पर शायद कामयाबी हाथ लगता हुआ 8वां विकेट का पतन। विकेट कीपर पहले से ही खड़े हुए थे करीब विकेट के करीब और बाकी का काम बेहतरीन तरीके से हाथ की सफाई के साथ पूरा करते हुए काफी बढ़िया यहाँ पर विकेट कीपिंग का पेशकश। पहले से भी मेरे साथी कमेंटेटर बड़े भाई जीतूदा की ओर से जानकारी मिल रहा था कि आज यही एक विकेट कीपर सबसे आउटस्टैंडिंग कैचिंग का नमूना पेश किए हैं। 5 कट बिहाइंड और एक स्टंप्स, कुल मिलाकर बेहतरीन सफलता कहा जाएगा। और इस विकेट के साथ 9वां विकेट का पतन हो चुका है विक्रमपुरा टीम के लिए और आखिरी विकेट इस टूर्नामेंट में पहली दफा जो कि 10 ओवर के प्रगति पे 9 विकेट गवा चुके हैं यहाँ पर विक्रमपुरा टीम और दोनों बल्लेबाज यही चाहेंगे कि किसी भी तरह पूरे 12 ओवर खेले। और यहाँ पर लेफ्ट हैंड बैट्समैन गेंदबाजी करेंगे संजय। आखिरी जोड़ी मैदान में संजय का दारोमदार बॉलिंग में